हेलो, वेलकम टू हाउ टू। आज हम बैटरी चार्जर को रिपेयर करने के बारे में सीखेंगे। ये 36 वोल्ट तक जो है आउटपुट देता है और ये इसकी एम्पियर रेटिंग है। अभी ये जो कंपनी है इसका सेन एंड पंडित इंस्ट्रूमेंट प्राइवेट लिमिटेड, यही हमारे पास में चार्जर हैं। अभी मैंने जब इसको खोला तो इसमें जो मुझे प्रॉब्लम थी इसके रेक्टिफायर की। ये सॉलिड स्टेट ब्रिज रेक्टिफायर है जो नया है, और जो पुराने वाला था वो ये था। इसमें जैसे ही ये लगा हुआ था, जैसे ही हम एसी से इस चार्जर को कनेक्ट करते थे, विदाउट आउटपुट लिए ये ऑटोमेटिकली स्पार्किंग हो जाता था। और इसका मतलब ये जो ब्रिज रेक्टिफायर है ये ख़राब हो गया, शॉर्ट हो गया। इसकी जो नोमेनक्लेचर है KBP-C3510, यानी ये 35 एम्पियर तक हम इससे आउटपुट ले सकते हैं। तो ये ख़राब हो गया है। अभी हमें नया ये ब्रिज रेक्टिफायर नया वाला लगाना है। अब इसको लगाने के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि कन्फ्यूजन यहीं पे होता है। सबसे पहली चीज़, इसका नोमेनक्लेचर जो है सेम होना चाहिए, और ये भी KBP-C3510 है। अब इसमें ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि इसमें ये वाला जो सबसे अलग है, इन तीनों से बिल्कुल अलग है ये वाला। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा पॉजिटिव, दैट इज़ पॉजिटिव। उसके बाद में एक तरफ लिखा हुआ मिलेगा AC। जब आप AC टू DC कन्वर्टर यानी ब्रिज रेक्टिफायर का जब आप डायग्राम दिमाग में देखेंगे तो वो भी अल्टरनेट ही लगे हुए होते हैं। डायग्राम आप दोबारा देख सकते हैं। तो मैं आपको बस यहाँ पे ये इसके कनेक्शन बताना चाहता हूँ। हमारे पास में इसके यहाँ पे 4 तार आए हुए हैं। सबसे पहले ये हमारे ट्रांसफार्मर से ये AC के लिए AC आया हुआ है, और दूसरा जो है जो ट्रांसफार्मर से ही AC इस वोल्टेज रेगुलेटर से होके यहाँ पे आया हुआ है, वो है ये दोनों AC के हैं। यहाँ से ट्रांसफार्मर से ड्रॉप होके AC यहाँ पे आ रही है हमारी, और जो हमें आउटपुट लेना है ये DC। और इनसे आगे हमने जो इस इधर कैपेसिटर भी यूज़ किया हुआ है इसको फिल्टर करने के लिए। तो ये हमारे आउटपुट होंगे और ये हमारे इनपुट होंगे। अब हमें इन्हें लगाना किस तरीके से है वो आप देख लीजिए। जो हमारा प्लस का है, वेयर इज प्लस, यस, ये जो प्लस है वो यहाँ पे लग जाएगा इसके साथ में, ठीक है। और जो माइनस है, दैट इज माइनस, ये लगेगा इसके अल्टरनेट यहाँ पे बिल्कुल सामने, अल्टरनेट बिल्कुल सामने। उसके बाद में AC को आप कहीं भी दे सकते हो। इसको इधर दे दीजिए और इस वाले AC को दूसरे साइड में दे दीजिए, तो आपका काम बन जाएगा। देखते हैं। ये देखिए, अभी मैंने इसको सोल्डरिंग कर दिया है। और दोबारा से मैं आपको बता दूं कि जहाँ पे जो पॉजिटिव लिखा हुआ था वहाँ पे हमने ये पॉजिटिव आउटपुट लिया है, जिसका एक तार यहाँ पे इसमें वायर कैपेसिटर के पॉजिटिव में जुड़ा हुआ है, और जो कैपेसिटर का नेगेटिव है, जो यहाँ से हमने इसके बिल्कुल सामने वाला ये नेगेटिव लिया हुआ है यहाँ पे आउटपुट, ये भी DC आउटपुट है, और इसके कैपेसिटर के नेगेटिव में जुड़ा हुआ है। जो इसके रिपल्स हैं उनको ये कैपेसिटर फिल्टर करेगा, और हमें जो DC आउटपुट मिलेगी वो यहाँ से जाके इस मीटर से होके और ये हमारे नेगेटिव टर्मिनल पे चला जाएगा। और जो दूसरा है जो पॉजिटिव वाला था, ये हमारा सीधे पॉजिटिव टर्मिनल पे चला गया, ठीक है। और जो हमने ये ट्रांसफार्मर से AC लिया था, तो एक AC का पॉइंट यहाँ पे लगा दिया है, और उसके अल्टरनेटिवली एक जो AC का
आउटपुट है वो यहाँ पे लगा दिया है। तो जहाँ पे AC लिखा हुआ था वहाँ पे एक साइड में AC देखिए और उसके सामने वाले में दूसरा AC हम दे सकते हैं। अब हम इसे चेक करेंगे कि हमारा ट्रांसफार्मर सही हमारा चार्जर सही हुआ है या नहीं हुआ है। तो इसके हम अभी इसे ऑन करके और इसकी आउटपुट चेक करेंगे। अभी ये ऑन हो गया और अब हम इसकी मल्टीमीटर से आउटपुट चेक करेंगे। मल्टीमीटर को हमने 200 पे रख लिया DC चेक करने के लिए। सिंपली दोनों तारों को हम ये अभी हमने मल्टीमीटर से इसे चेक करना है और ये 19 वोल्ट दे रहा है। तो इसका मतलब हमारा चार्जर सही हो गया और रेक्टिफायर रिप्लेस करने से ये रिपेयर हो गया। ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी, बट शुरू में इन चीज़ों का ना पता हो तो थोड़ा सा डर लगता है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो भी चीज़ें रिपेयर करते हैं उनको दूसरों के साथ में शेयर करिए, ताकि नेक्स्ट टाइम हमें जो चीज़ें ठीक करने के लिए कोई ना कोई बेस मिल सके। आई होप आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। दोबारा किसी दूसरी चीज़ को रिपेयर करते हुए मैं नेक्स्ट वीडियो आप तक भेजूँगा। आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। थैंक यू सो मच फ्रॉम हाउ टू।